अस्सलाम वालेकुम। इन छोटे छोटे खूबसूरत परिंदों को देखें। इन्हें देख के ऐसा लगता है कि गोया हमारे दिल ने भी पर निकाल लिए, हमें पर लग गए और हम आसमानों में उड़ते फिर रहे। आज़ादी की परवास, खुशियों की परवास, सुकून की परवास, कहीं दूर किसी सुकून की वादी में ऐसे ही गुम अपनी मस्तियों में। तो जिए अपनी ज़िंदगी के कुछ खूबसूरत पल इन खूबसूरत खूबसूरत परिंदों के साथ।